तो हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं 2 for रिव्यू। आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आप जब बाइक चला के आते हो और इंजन ऑफ कर देते हो तो आपके साइलेंसर से यहाँ से टिक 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 की आवाज़ आने लगती है। वो थोड़ा स्लो भी हो सकती है, थोड़ा तेज़ भी हो सकती है। तो वो क्यों आती है? अगर ये आती है तो ये क्या हमारे एक बाइक के लिए ख़तरनाक है? अगर ये देर तक आती है तो सही है या नहीं है? अगर ये कम देर तक आती है या कम टाइम तक आती है तो ये क्या सही है या गलत है? तो ये सब चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात तो जो है, जब आप बाइक चला के आते हो, लॉन्ग ड्राइव करके आते हो, उसमें होता क्या है? उसमें ये होता है, जब यहाँ से कार्बोरेटर से फ्यूल और एयर यहाँ पे आता है प्लग के नीचे और यहाँ से करंट जाता है वहाँ पे, तो यहाँ पे एक हीट जनरेट होती है, यहाँ पे एक पूरा प्रेशर जनरेट होता है, आग लगती है पूरी तरीके से और हमारा इंजन जो है वो गर्म होने लगता है। ये पूरा का पूरा इंजन भी गर्म होने लगता है। और ये जो हमारा साइलेंसर का पाइप है, ये अलग अलग बाइक में आप अलग अलग तरीके का देख सकते हैं, छोटा मोटा बड़ा अलग अलग तरीके से देख सकते हैं। तो ये पाइप भी जो है हमारा वो गर्म होने लगता है और हमारे इस साइलेंसर के अंदर बहुत सारी चीजें लगी हुई होती हैं जो आवाज को कुछ साइलेंट कर देती हैं। तो जब हमारा इंजन गर्म होता है, लगभग इसका तापमान काफी देर चलने के बाद लगभग इसका तापमान 400 से 300 डिग्री सेल्सियस के तापमान के लगभग पहुंच जाता है, तो क्या होता है, आपने देखा होगा कि सारी चीजें, लोहे की जो सारी चीजें हैं, जो मेटल की बनी हुई होती हैं, वो सब फैलने लगती हैं। गर्म होने के बाद फैलने लगती हैं, उनका आकार बढ़ने लगता है। आप सोचते होंगे भाई ये कैसी बात कर रहा है, हमारे साइलेंसर का आकार तो इतना रहता है। ये आकार भाई बढ़ता है, लेकिन इतना नहीं बढ़ता कि आंखों से दिखाई दे। आंखों से ये आकार आपको बढ़ता हुआ नहीं दिखाई देगा। तो फिर जब आप इंजन ऑफ करते हैं, ठीक है, आप जब इंजन ऑफ करते हैं तो फिर वो ठंडा होने लगता है। तो इंजन जब ठंडा होने लगता है तो जो हमारा साइज, ये इन चीज़ों का बड़ा है, इन पार्ट का साइज बड़ा है, इस पाइप का साइज बढ़ा था गर्म होने के कारण, तो वो धीरे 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 ठंडा होने लगता है। और जब ठंडा होने लगता है तो वो ये सब अब वापस से सिकुड़ने लगता है। जो अपना इसका खुद का आकार था उसी में वो आने लगता है। तो ये जो आवाज होती है दरअसल उसकी होती है जब वो ठंडा हो रहा होता है। तो क्या ये आवाज हमारी बाइक के लिए खतरनाक है? जी बिल्कुल नहीं, ये बाइक के लिए बिल्कुल भी खतरनाक नहीं है। ये एक नॉर्मल सी प्रक्रिया है और हर बाइक में ये होती है, नई में, पुरानी में, स्कूटी में, हर तरह की बाइक में ये चीज़ होती है। ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, इससे घबराने वाली बिल्कुल भी कोई बात नहीं है। चाहे वो आवाज़ देर तक आए, चाहे वो कम देर तक आए। अगर आप ज़्यादा लॉन्ग ड्राइव करते हैं, ज़्यादा इंजन हीट में आ जाता है तो वो थोड़ा देर तक करेगी। अगर आप थोड़ी दूर चला के आए हैं, इंजन थोड़ा सा गर्म हुआ है, तो वो थोड़े कम समय तक करेगी, लेकिन करेगी जरूर। ठीक है, इससे कोई घबराने वाली बातें है। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। धन्यवाद।